ତେବନ୍ନ ବର୍ତ୍ତମାନ ଜନାଦେଶର ଯେଉଁ ଟ୍ରେନ୍ ଚାଲିଛି, ପାଞ୍ଚଟି ଆସନରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟିକୁ ବିଜୟ ମିଳିଛି। ସିଲମପୁର ଆସନରେ ଆପ୍ ବିଜୟୀ ହୋଇଛି, ଆପ୍ର ଅବଦୁଲ ରେହମାନ ବିଜୟୀ ହୋଇଛନ୍ତି। ସେପଟେ ଦେଉଲି ଆସନରେ ଆପ୍ ବିଜୟୀ, ଆପ୍ର ପ୍ରକାଶ ଜେରୱାଲ ବିଜୟୀ ହୋଇଛନ୍ତି। ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟିର ତୃତୀୟ ବିଜୟ ଆପ୍ର ଜର୍ନେଲ ସିଂ ଆଣିଛନ୍ତି। ତିଲକନଗର ଆସନରେ ଆପ୍ର ଜର୍ନେଲ ସିଂ ବିଜୟୀ ହୋଇଛନ୍ତି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପ୍ ପାଞ୍ଚଟି ଆସନରେ ବିଜୟ ଲାଭ କରିଥିବା ବେଳେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ଟ୍ରେଣ୍ଡ ଅନୁସାରେ ବିଜେପି କୌଣସିଟିରେ ଜିତି ନାହିଁ ଏବଂ 14ଟିରେ ଆଗୁଆ ରହିଛି, ଏବଂ ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟି 56ରେ ଆଗୁଆ ରହିଛି। ତେବେ ଜାରି ରହିଛି ଦିଲ୍ଲୀ ବିଧାନସଭା ନିର୍ବାଚନର ଭୋଟ ଗଣତି। ବର୍ତ୍ତମାନର ଅପଡେଟ୍ ଖବର ଅନୁସାରେ ପାଞ୍ଚଟି ଆସନରେ ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟି ବିଜୟ ଲାଭ କରିଛି। ସିଲମପୁର ଆସନରେ ଆପ୍ ବିଜୟୀ ହୋଇଛି, ଆପ୍ର ଅବଦୁଲ ରେହମାନ ବିଜୟ ଲାଭ କରିଛନ୍ତି। ସେଭଳି ଦେଓଲି ଆସନରେ ଆପ୍ର ପ୍ରକାଶ ଜେରୱାଲ ବିଜୟୀ ହୋଇଛନ୍ତି, ତୃତୀୟ ବିଜୟ ଆଣିଛନ୍ତି ଆପ୍ର ଜର୍ନେଲ ସିଂ, ଯିଏକି ତିଲକନଗର ଆସନରେ ଆପ୍ର ଜର୍ନେଲ ସିଂଙ୍କୁ ବିଜୟୀ କରିଛନ୍ତି ଦିଲ୍ଲୀ ଜନତା। ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନ 51ଟିରେ ଆଗୁଆ ଥିବାବେଳେ ବିଜେପି 14ଟିରେ ଆଗୁଆ ରହିଛି, ଏବଂ କଂଗ୍ରେସର ସ୍ଥିତି ରହିଛି ଯଥା ପୂର୍ବଂ ତଥା ପରଂ, ମାନେ କଂଗ୍ରେସ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ବି କୌଣସି ଖାତା ଖୋଲିପାରି ନାହିଁ। ସେଲିବ୍ରେସନର ଚିତ୍ର ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଯଦିଓ ଏକ୍ଜିଟ୍ ପୋଲ୍ର ଯେଉଁ ପୂର୍ବାନୁମାନ ଥିଲା ତାହା କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ଯେଉଁ ଟ୍ରେଣ୍ଡ ରହିଛି ସେଥିରେ ପରିଲକ୍ଷିତ ହୋଇଛି, ଏବଂ ଯେଉଁ ସେଲିବ୍ରେସନ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟିର ରହିଛି ତାର ଚିତ୍ର ଆପଣ ଗୋଟେ ପଟେ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଏବଂ ଅନ୍ୟପଟେ କିଭଳି ଭାବରେ ଗଣତି ଚାଲିଛି ତାର ଚିତ୍ର ଦେଖୁଛନ୍ତି। ପରସ୍ପରକୁ ମିଠା ଖୁଆଇ ଆପ୍ର କର୍ମକର୍ତ୍ତାମାନେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେଲିବ୍ରେସନ ମୁଡ୍ରେ ଅଛନ୍ତି, ଏବଂ ଉତ୍ସାହର ସହିତ ନିଜର ବିଜୟକୁ ମଧ୍ୟ ବେଶ ଉତ୍କଣ୍ଠାର ସହିତ ମଧ୍ୟ ସେଲିବ୍ରେଟ କରୁଛନ୍ତି। ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ବିକାଶର ମୁଦ୍ଦାକୁ ନେଇକି ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟି ନିଜର ପ୍ରଚାରର ଷ୍ଟାଇଲ ଆପଣେଇଥିଲା, ଷ୍ଟ୍ରାଟେଜି ଆପଣେଇଥିଲା, ଦିଲ୍ଲୀର ଯେଉଁ ସମସ୍ୟା ରହିଛି ମୌଳିକ ସମସ୍ୟା ଉପରେ ଲୋକମାନଙ୍କର ସହିତ ସିଧା ଯୋଡ଼ି ହୋଇଥିଲା, ତାକୁ ଆଧାର କରିକି ଦିଲ୍ଲୀରେ ଯେଉଁ ଜନତା ରହିଛନ୍ତି ଜନାଦେଶରେ ମଧ୍ୟ ତାହା ପରିଲକ୍ଷିତ ହୋଇଛି କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି। ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନର ଟ୍ରେଣ୍ଡ ଅନୁସାରେ ପାଞ୍ଚଟି ଆସନରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟି ବିଜୟ ଲାଭ କରିଛି, ଏବଂ 51ଟିରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଗୁଆ ରହିଛି ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟି। ସୋମନାଥ ଭାରତୀ ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟିର ମାଲବୀୟ ନଗରରେ ସାଉଥ ଦିଲ୍ଲୀର ଆଗୁଆ ରହିଛନ୍ତି, ହେଉଛନ୍ତି ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟିର ନେତ୍ରୀ ସୋମନାଥ ଭାରତୀ। ସେପଟେ ଆତିଶି, ଯିଏକି କଲାଜୀ ଇଷ୍ଟ ସାଉଥ ଇଷ୍ଟ ଦିଲ୍ଲୀର ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟିର, ସେ ମଧ୍ୟ ଆଗୁଆ ରହିଛନ୍ତି। ବିଜେନ୍ଦ୍ର କୁମାର ବିଜେପିର, ଯିଏକି ରୋହିଣୀ ଆସନରୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଗୁଆ ରହିଛନ୍ତି ବିଜେପିର ବିଜେନ୍ଦ୍ର କୁମାର, ନର୍ଥ ଦିଲ୍ଲୀର ରୋହିଣୀ ବିଧାନସଭା ଆସନରୁ ବିଜେନ୍ଦ୍ର କୁମାର ଆଗରେ ରହିଛନ୍ତି। ଦିଲ୍ଲୀପ ପାଣ୍ଡେ ଅଛନ୍ତି ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟିର, ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଦିଲ୍ଲୀର ତୈମାପୁର ଆସନରୁ ଦିଲ୍ଲୀପ ପାଣ୍ଡେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଗୁଆ ରହିଛନ୍ତି ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟିର। ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ମୋଟ ପାଞ୍ଚଟି ଆସନରେ ଆପ୍ ବିଜୟ ଲାଭ କରିଛି, ଏବଂ ଦିଲ୍ଲୀ ବିଧାନସଭା ନିର୍ବାଚନର ଫଳାଫଳର ଚିତ୍ର ଧୀରେ ଧୀରେ ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି। ଆପ୍ର ବିଜୟ ଧାରା ଆଉ ଦୁଇଟି ଆସନରେ ଜିତିଛି ଆପ୍, ମାନେ ସମୁଦାୟ ପାଞ୍ଚଟି ଆସନରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ବିଜୟ ଲାଭ କରିଛି। ତ୍ରିନଗର ଆସନରେ ଆପ୍ର ପ୍ରୀତି ତୋମର ବିଜୟୀ ହୋଇଛନ୍ତି, ଶାଲିମାର ବାଗରେ ଆପ୍ର ବନ୍ଦନା କୁମାରୀ ବିଜୟୀ ହୋଇଛନ୍ତି, ତେବେ ସମ୍ପର୍କରେ ଅଧିକ ଆଲୋଚନା କରିବା ଆମ ସହିତ ନିଶିକାନ୍ତ ମହାପାତ୍ର ଅଛନ୍ତି, ଆମ ଆଦମୀ ପାର୍ଟି ନେତା, ଫୋନ୍ ଲାଇନ୍ରେ ଯୋଡ଼ି ହୋଇଛନ୍ତି। ଶ୍ରୀତ ନିଶିକାନ୍ତ, ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରିବି ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ଓଡ଼ିଆକୁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ଧାରା ରହିଛି, ଏବଂ ଯେଉଁ ଏକ୍ଜିଟ୍ ପୋଲ୍ ଥିଲା ଆପଣଙ୍କର ସେହି ଅନୁସାରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଟ୍ରେଣ୍ଡରେ ମଧ୍ୟ ତାହା ପରିପ୍ରକାଶ ହେଉଛି, କ'ଣ ଆପଣଙ୍କର ରହିବ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା? ନାଇଁ ଦେଖନ୍ତୁ, ନିର୍ବାଚନରେ ଜିତିବା ପାଇଁ ଆମେ ତ ଆଶ୍ୱସ୍ତ ଥିଲୁ, ଯେଉଁପରି ଭାବରେ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ଲୋକମାନଙ୍କର ମତାମତ ଥିଲା ଏବଂ ପ୍ରି ପୋଲ ସର୍ଭେ ଥିଲା, ପୋଷ୍ଟ ପୋଲ ଏକ୍ଜିଟ୍ ପୋଲ ଥିଲା, ସବୁଥିରେ ଏଇ ଟ୍ରେଣ୍ଡ ଦେଖଉଥିଲା। କିନ୍ତୁ ତାଠୁ ବଡ କଥା ହଉଛି, ଆମେ ମାନେ
आम राजनीति ये परीक्षार समय थिला जे शिक्षा उपरे स्वास्थ्य उपरे रोजगार उपरे रास्ताघाट उपरे बिजली पानी उपरे अपन राजनीति करके निर्वाचन जीति पारे ना नहीं भारतीय जनता पार्टी भारत पाकिस्तान हिंदू मुस्लिम साइन बाग निर्वाचन को डोमिनेट करिवो जो परी भावरे अमित शाह एवं माने पूरा भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व कम्युनल पॉलिटिक्स कले एपरिक दिल्ली मुख्यमंत्री को आतंकवाद कहवाक पछले ना से गोटे कथा स्पष्ट जे दिल्लीवासी पूरा संपूर्ण भाव में मुझे देखुरी निर्वाचन फलाफल अराउंड 53% वर्तमान लोक दिल्ली रे आम आदमी पार्टी राजनीति को समर्थन करने सहित बीजेपी नेगेटिव राजनीति को तिरस्कार करते गोटे कथा गोटे मेसेज सारा देश को जाऊँगी जे भारत बर्षर लोक माने भारत बर्षर जनता वर्तमान विकास राजनीति चाहे बीजेपी जो कहले नेगेटिव राजनीति ऊपर गुरुत्व आरोप कर विजय लाभ धीरे धीरे आगे बढ़ुची ना आप विकास को आगे को नहीं लोक मान सहित जोड़ी होती गुरुत्व बे गुरुत्व रही आप वोट बैंक अधिक सुदृढ़ हो पांच वर्ष रो कम विकास जो राजनीति लोक ग्रहण कर मोहर देखा तो आपण मैंने समस्ते भी ग्रहण करेंगे किंतु मो कहिबा कथा ताकु नेगेट करिबा पई जो प्रकार बीजेपी कैंपेन हैला ता विरुद्ध रे भी जनादेश माने बहुत शक्तिशाली तरीका रे तयारी चिचुक्त मावत्र आगुटा आसुची जो फ्री कल्चर आपण आनी चंती लोकमानन को पाखरे पहुंचै चंती सेटा कोटना कोटी आपणकर वोट बैंक को अधिक सुदृढ़ करिछि फ्री कल्चर कोण आपण माने भी बुझिबा उचित ये फ्री कल्चर नो ये आम आदमी पार्टी रो इकोनॉमिक आमे जेतबले लोकों को इलेक्ट्रिसिटी पानी शिक्षा स्वास्थ्य फ्री रे दउचु ता अर्थ जनतार जो पैसा सेविंग करुचु जनता पाख को जनता पैसा दउचु आगरु मंत्री एमएलए एमपी फ्री रे नउतिले वर्तमान आमे कहिलु जो टैक्स पैसा ताकु साधारण लोकों को दउचु आमे टैक्स बढ़े नाउ अधिक टैक्स कलेक्शन करनु केवल दुर्नीति भ्रष्टाचार को रोकी टैक्स को आमे डबल करिचु जोटा की कलेक्शन को डबल करचु से पैसा जनतार पैसा टैक्स पैसा जनता पाख को जा द्वितीय कथा जोटा जनता को फ्री देलु बोली आपण कहउछन्ति सेटा मार्केट रे पूरा बाजार रे जो डिमांड को बढ़ेला जनतार पैसा अराउंड 30,000 crores जनतार पैसा मार्केट को गला आज दिल्ली रो इकोनोमी 8% रो अधिक रे ग्रो करती होयरा देश रो इकोनोमी 5% तेणु आपण जानी पड़ुथिबे से आम आदमी पार्टी रो जो इकोनोमिक जो अर्थनीति ता पछरे रहिछि लोकंकु सुविधा दबा आपण ताकु फ्री राजनीति कोंतु वर्तमान पछुआ रहिछन्ति तार कारण आपण कोन देखुछन्ति देखंतु वर्तमान अराउंड 9-10 राउंड काउंटिंग हेछि एवं पदपनगंज रे कोनसे कारण को काउंटिंग विलंब रहला 5 राउंड आकुरु हेतला वर्तमान अराउंड 8-9 राउंड हेछि एवं आमे दृढ़ निश्चित जे आम आदमी पार्टी उपमुख्यमंत्री तथा शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया निश्चित भाव फलाफल जो बाहर से आगुआ रे जितने केवल दिल्ली रे आपणकर आम आदमी पार्टी जो रही सीमित रही परवर्ती समय अलग राज्य मानक भी आम आदमी पार्टी जो हवा रही दिल्ली से हवा अलग राज्य मानक भी देखा मु भावुची आपके तथ्य कमी रही आम बर्तमान पंजाब रे विरोधी दल एवं विरोधी दल हासन 22 सीट आम नहींचु गोवे आम गोटे राज्य दल मान्यता पाई 7% भोट नहीं सारा देश में जोपर भाव संगठन रिस्तार चलती एपरिक ओडार प्राय 15 जिले में आम शक्तिशा संगठन कर सू आगामी दिन में ओडार विकल्प राजनीतिर मान प्रमाण पाई तो आमे स्ट्राटेजिकली जाऊ गोटे पर गोटे स्टेप जाऊ निश्चित भाव में जो दिल्ली मॉडल आम बर्तमान या गुजरात मॉडल को लोक मैंने प्रत्याहत करते वर्तमान दिल्ली मॉडल देश में चलो एवं आगामी दिन में आपण आम आदमी पार्टी को अन्य राज्य भी पाइबे
बहुत बहुत धन्यवाद निशिकांत महापात्र थिले आप नेता थिले आलोचना करूथिले वर्तमान जो ट्रेंड चली बाबद भाव केजरीवाल सरकार विकास मुद्दा को नहीं कि दिल्लीवासी भोट रास्ता भाजन हो पारे सेलिब्रेशन चित्र देखुं जो आप कर्मकर्ता मैंने रही जो आप नेता और मंत्री मैंने रही क्योंभली भाव में वर्तमान सेलिब्रेट कर मुहूर्त को ट्रेंड वर्तमान पुणी थे आपको कही रखुचु वर्तमान अपडेट खबर अनुसार आम आदमी पार्टी वर्तमान छटी आसन में विजय लाभ कर धीरे धीरे आम आदमी पार्टी संख्या बढ़िया को लगुच्छी जदि लीड कथा कह वर्तमान 50 आगुआ रही आम आदमी पार्टी और 6 आसन आम आदमी पार्टी हाथ को जाइए मैंने 6 आसन में वर्तमान आम आदमी पार्टी विजय लाभ कर बीजेपी कथा कह वर्तमान 14 बीजेपी आगुआ रही जो प्रमुख आसन आम आदमी पार्टी को विजय लाभ मिली सिलमपुर आसन में आप विजयी होप्र अब्दुल रेहमान विजयी होती देवली आसन में आप्र प्रकाश जरवाल विजयी होती जदि तृतीय विजय कथा कह आम आदमी पार्टी जर्नेल सिंह जे कि तिलक नगर आसन में विजयी होती आईटी हूँ त्रिनगर आसन में आप्र प्रीति तोमर विजय होती सालिमार बाग में आप्र वंदना कुमारी विजयी होती तो एक बार भाई अरविंद केजरीवाल जी के नेतृत्व में ऐतिहासिक जीत आम आदमी पार्टी के पक्ष में दिल्ली की जनता ने दिया है। दिल्ली की जनता ने बता दिया कि दिल्ली के 2 करोड़ लोगों के परिवार का बेटा अरविंद केजरीवाल है और उसको कोई हरा नहीं सकता। दिल्ली के 2 करोड़ परिवार के लोगों ने बता दिया कि उसके बेटे के खिलाफ जो अमित शाह की शक्ति लगी उनकी पूरी कैबिनेट लगी 300 भाजपा के सांसद लगे सारी सत्ता लग गई पूरी की पूरी ताकत लग गई 5-5 मुख्यमंत्री लगाए कई पूर्व मुख्यमंत्री लगाए सारी सत्ता सारी पैसा सारा ताकत सारी नफरत उगलने के बाद दिल्ली के 2 करोड़ लोगों ने अपने परिवार के बेटे को प्रसन्न बहुमत दिलाया। संपर्क अधिक आलोचना करने दिल्ली आप कार्यालय सम्मुखे अच्छा हम प्रतिनिधि लिपिका महंत शासक जवा लिपिका लिपिका वर्तमान आप्रे सेलिब्रेशन रो मूड थी पूर्व सका कौटि ना कौटि आप्र कर्मकर्ता मैंने निज भितर से कन्फिडेन्स आम देखीचु आप कर्मकर्ता भितर जे सका सेलिब्रेशन वर्तमान केमती परिवेश देखुं कौन प्रतिक्रिया वर्तमान आसूसी जदिव 6 आसन में वर्तमान आप विजय लाभ कर सारे और 56 वर्तमान आगुआ रही निश्चय भाव देखु स्निग्धा मुझको कहना चाहिए जो भाई भाव सका मुड था जो कॉन्फिडेंट कथा कहले आप कार्यकर्ता मान सका पक्षे देखा मिलता जो भाई भाव धीरे धीरे जो राउंड अफ है ट्रेंड आसला ट्रेंड हिसाब से आप सका ही आगे रही जो भाव जो भाव कि 6 आसन में विजय लाभ कर सारी आप 56 सीट रे वर्तमान जो आगुआ रही आप मुख्य कार्यालय जो भाव वर्तमान एठारे पहुंच माने कार्यकर्ता माने धीरे धीरे सका आसवा आरंभ करते वर्तमान एठारे कार्यकर्ता जो भिड़ लगी रही जो उत्साहित देखा समस्ते जो उत्साहित अच्छा समस्ते एठारे पहुंची विधायक मैंने आसुचार पहुंचुं समस्ते धीरे धीरे आप कार्य जो आप्र जो कार्य आप्र जो रही ऑफिस एठारे पाद रखा भी जगह मिलनी किसी समय मध्य जो भाई भाव लोकों भिड़ देखा मिली कार्यकर्ता मैंने जो नेता मैंने आप्र अच्छा से मैंने आसी पहुँचे जो भाई भाव भिड़ लगी रही मो कैमरा पर्सन को कह भी देखापी जो भाई भाव एठार भिड़ लगी रही कार्यकर्ता मैंने जो भाई भाव एठार भिड़ रही सका सका आनंदर उत्सव देखा मिलता समस्ते खुशी मनाऊँच नाचुच्च गाँव मिठा बंटा चली जो भाव भिड़ लगी रही सबू जो कार्यकर्ता अच्छा खूब उत्साहित अच्छा आम सहित आलोचना किसी कार्यकर्ता सहित आलोचना कि कौन रहा प्रतिक्रिया सर आपको स्वागत करती हूँ सर क्या बोलना चाहेंगे जिस तरह से आप अभी 6 सीट में जीत चुका है और आपका अभी भी 56 सीट से आगे चल रहा है क्या बोलना चाहेंगे आप
इसमें देखिए हम लोगों को तो विशेष ज़्यादा बोलना नहीं है, जो भी बोलना था करना था हम लोगों ने किया, और आज दिल्ली की जनता ने आज अपने अधिकारों का प्रयोग करके आज उन्होंने मोदी सरकार पर बहुत बड़ा तमाचा मारा है। ये दिल्ली की नफरत की राजनीति की आज हार हुई है, और प्रेम की मोहब्बत की इसकी आज जीत हुई। आप क्या बोलना चाहेंगे, आप कितना खुश हैं? मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप धर्म के नाम पर अब वोट नहीं मांग सकते, आप हमेशा काम के नाम पर वोट मांगिए, क्योंकि अब वो जनता समझ चुकी है कि आप धर्म की राजनीति नहीं कर सकते। क्यों केजरीवाल ने एक ही बात कहा था कि भाई अगर मैंने काम किया है तो मुझे काम के नाम पर वोट दीजिए। देखो तो जो भाई जिस तरह से आपका जो आज सुबह से ही ट्रेंड रहा है, पहले से ही आगे रहा है, क्या बोलना चाहेंगे? नहीं, पहले से ये था कि केजरीवाल जी ने कहा था कि मैं अच्छे भी थे 5 साल, हमने विकास किया है, हम विकास के नाम पे वोट मांगने आए हैं दिल्ली में, और जनता इतनी बेवकूफ़ नहीं है कि अब ये धर्म की नाम करे। जो अमित शाह जी ने उनको बोला था कि भाई केजरीवाल जी आतंकवादी हैं, अरे उन्होंने ऐसा आज ऐसा बम फटा है दिल्ली का सीएम जी। देखिए मैं कार्यकर्ता सहित आलोचना करुले जो भाई भाव आज सका आप कार्यालय जो भाई भाव ये कर्मकर्ता भिड़ रही जो भाई भाव रिपोर्ट कार्ड देते आप मुख्यमंत्री लोकों पाखक निश्चय भाव पहुंची पारी दिल्लीर जो साधारण बासिंदा अच्छा से माने अरविंद केजरीवाल को ग्रहण कर जो नारा रही कि अच्छे बीते 5 साल लगे रहो केजरीवाल से सका से गीत बाजुची लोक मैंने कार्यकर्ता जो अच्छा पूरा उत्साहित मुड्रे अच्छा डांस करीत पछाड़ आवाज मध्य आपको शुणा जा गीत बाजुची कार्यकर्ता मैंने नाचुचान जो जो जीत हो सब श्रेय दौरान अरविंद केजरीवाल को किसी समय मध्य प्रेस कॉन्फ्रेंस हम प्रेस कॉन्फ्रेंस अरविंद केजरीवाल सब जो धन्यवाद ज्ञापन करेंगे तांकर जो अच्छा कार्यकर्ता मानक तो आम आहरी आलोचना करिबा क्या बोलना चाहिए सर? ये इलेक्शन था विकास के नाम पर, बीजेपी चाह रही थी हिंदू मुस्लिम बनाना, बीजेपी चाह रही थी पाकिस्तान बनाना, इलेक्शन दिल्ली में लड़ा रहे थे वो लोग पाकिस्तान जा रहे थे, इलेक्शन दिल्ली में लड़ा रहे थे वो कह रहे थे टुकड़े। देखिए जीत का श्रेय जाता है दिल्ली की जनता को जिसने विकास के नाम पर दिया, जिसने हिंदू मुस्लिम के नाम पर बांटने दिया। 12% मुस्लिम रहते हैं दिल्ली के राजधानी के अंदर, मगर बीजेपी वाले क्या जाते हैं मुसलमानों से डराना, ठीक है 46% वोट पड़ा है दिल्ली के अंदर, क्या सारा वोट हिंदू मुस्लिम भाईचारे का वोट है? किस आधार पे वोट दिया है? लोगों ने वोट दिया है शिक्षा के नाम पर, लोगों ने वोट दिया स्वास्थ्य के नाम पर, लोगों ने वोट दिया मोहल्ला क्लिनिक के नाम पर, लोगों ने वोट दिया है अरविंद केजरीवाल के कामों के नाम पर, लोगों ने वोट दिया है बिजली के नाम पर, लोगों ने वोट दिया पानी के नाम पर, लोगों ने वोट दिया है कि जो बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा मिली फ्री मिली, लोगों ने वोट दिया है जो विकलांगों को पेंशन मिली, लोगों ने वोट दिया है जो विधवाओं को पेंशन मिली, लोगों ने वोट दिया है जो महिलाओं को फ्री राइड मिली। नारा भी लग रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद जो आप कर्मकर्ता मैंने रही प्रतिक्रिया आप शुणुते के उत्साह रही है से निजर विजय को लेकिन तेज वर्तमान रणदीप सुरजेवाला सांबादिक सम्मेलन को चरण सरकार आपको नहीं जाऊँ। श्री अरविंद केजरीवाल जी को शुभकामनाएं देते हैं दिल्ली में अगले 5 साल शासन के लिए, और सकारात्मक सहयोग और आलोचनात्मक भूमिका और एक पैनी नजर हम तीनों बनाए रखेंगे, ये भी हम दिल्ली के लोगों से वादा करते हैं। आदरणीय सुभाष चोपड़ा जी। धन्यवाद रणदीप जी, सभी सम्मानित मीडिया। मैं दिल्ली की जनता ने जैसे मेरे भाई रणदीप जी ने कहा उनके जनादेश को के सामने शीश झुकाता हूं, और साथ साथ दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी को भी मुबारकबाद देता हूं। जैसा रणदीप जी ने कहा कांग्रेस हारी है, हताश नहीं है, जो हमारे अंदर क्षमता थी हमने पब्लिक के सामने अपने विचार रखे, 15 साल के दिल्ली के कार्यों के बारे में बताया, और मैं समझता हूं कि जितना विकास जो हमारे शासन में कांग्रेस के शासन में दिल्ली में हुआ
ये उसके बारे में कल्पना भी नहीं कर सकते थे, क्योंकि जनता का जनादेश है। वो कामयाब हुए, 3192 करोड़ की विज्ञापन के अंदर खर्चा करके वो पब्लिक के बीच में गए, उनको दर्शाया कि क्या क्या अच्छा काम हुआ है, और पब्लिक ने उसको स्वीकारा। लेकिन सच्चाई ये है कि दिल्ली के अंदर जो असली मेट्रो, फ्लाईओवर, जितने भी काम हुए वो कांग्रेस शासन ने किए थे। लेकिन पिछले ये 2-3 महीने के अंदर, मुझे 3 महीने हुए अध्यक्ष बने, 3-3.5 महीने, सच्चाई है कि दिल्ली की जिस तरह से दुर्दशा हुई, खासकर बच्चों के प्रति, चाहे वो जामिया यूनिवर्सिटी थी कि बच्चे जो लाइब्रेरी में पढ़ रहे थे उनके ऊपर अत्याचार हुआ, चाहे वो JNU थी यूनिवर्सिटी है, यहाँ पे बाहर के गुंडे आके मास्क पहन के बच्चे बच्चियों के साथ दुर्व्यवहार करते रहे, पिटाई करते रहे, चाहे वो अब गार्गी कॉलेज है। हमारी बच्चे अपने कैंपस, कॉलेज के कैंपस के अंदर सेफ नहीं है, तो कहां है केंद्र की सरकार, कहां है गृह मंत्रालय, कहां था दिल्ली का मुख्यमंत्री? हम लोग संघर्ष करते आए, हमने आवाज उठाई, चाहे कोई मुद्दा था, चाहे महंगाई का मुद्दा, चाहे बच्चों के ऊपर अत्याचार का मुद्दा, हर तरह से हमने आवाज उठाई। लेकिन जिस तरह से दिल्ली के अंदर पोलराइज करने की कोशिश की गई दोनों पार्टियों द्वारा, काफी हद तक वो कामयाब हुए। बीजेपी ने पूरी कोशिश की कि दिल्ली के अंदर गृह मंत्री घर घर गया वोट मांगने के लिए, दिल्ली के अंदर कौन से 200 मेंबर पार्लियामेंट दिल्ली के अंदर बैठ गए, लेकिन नतीजा भाजपा को भी अगर ये सोचे कि वो बहुत बड़ी, जैसे उनके अध्यक्ष क्लेम कर रहे थे कि हमारी 48 सीटें आएंगी, 45 सीटें आएंगी, वो दर्शाता है कि दिल्ली की जनता कम्युनल फोर्सेस के साथ नहीं हो सकती। आज जो कांग्रेस प्रेस मीट जो थी सुभाष चोपड़ा जे कि आम आदमी पार्टी रो जो विजय वर्तमान धारा जारी रही ट्रेंड अनुसार आम आदमी पार्टी को शुभेच्छा जनाउथिले, एवं गोटे पटे अन्यपटे आम आदमी पार्टी को टार्गेट करुथिले जेंभली भाव रे दिल्ली रे JNU कथा हो कि अन्यान्य क्षेत्र रे कोटना कोटी आम आदमी पार्टी को टार्गेट करुथिले, एवं बीजेपी जोटी की निर्वाचन क्षेत्र रे कैंपेनिंग क्षेत्र रे कोटना कोटी गृहमंत्री कथा कहवा लोक पाखक डोर टू डोर कैंपेन करुथिले, एवं परवर्ती समय रे आम आदमी पार्टी उपरे लोक माने भरोसा करिसेंति, एवं वर्तमान रो ट्रेंड अनुसार 9 आसन रे आम आदमी पार्टी को विजय लाभ मिलिछि, एवं 47 रे आम आदमी पार्टी वर्तमान आगुआ रहिछि, एवं बीजेपी कथा कहवा 14 रे वर्तमान बीजेपी आगुआ रहिछि।